स्पेल गेमर थे भाई, कते होंगे भाई। बनी वॉरियर वाला बंदा आ गया, क्या करेंगे वो देख सकते हो भाई। बनी है उसके टकले, बनी वॉरियर वाला बंदर है। मैं इसको एक मैच हरा दिया, आपको अभी दिखानी है मैच हराने के आज वो दिखा लो। वो है बनी, पहले मैं ये क्या है, पहले मैं दिखा नहीं सही से, बाद में मैंने देखा बनी वॉरियर पे, मुझे लगा कि ऐसे होगा जब मैंने मारा फिर उसको मारने से पहले। उसको खेलना नहीं आता, पहला मैच उसने मतलब आज तो भाई क्या ही लग रहा है मेरे खतर भाई, देख सकते हो बनी वॉरियर करा दिया। तो गाइस अभी हम इतना दिखाएंगे, फिर बाद में नया सीजन भी आया है, हम फ्रेंड को उसको भेजेंगे। नूबड़ा है भाई, बहुत पुराना प्लेयर है। इसके बाद तो लॉन्ग की गन है ना, मुझे मार ही नहीं सकता। वो भाई स्किन हनी गेमर है। और ये कस्टम नहीं है, आई बोल टॉप 3 या टॉप 2 आ रहा है, मुझे याद ही नहीं है। और ऑफलाइन बैठ गया, कर सकता है तो कर दूंगा। नूबड़ा बनी गई का एक ही आ रहा है, पता है एक कैसे आ रहा है बताता हूँ। मैं जब वीडियो बना रहा था तो एक ऐप से बनाता हूँ, तो मैंने वो हटाया, तो जब मैंने हटाया तो जब मैं वो मरा पड़ा रहा, उसने मुझे वैसे कभी नहीं मारा। इतने तो वन टाइम पड़ते नहीं है मेरी, हटाया मैं वन टाइम मारूंगा। यार ड्रैग को कोई गेमर है तो बता, M10 वाली वही कौन रेयर वाली स्किन है। हराने हटाया मैं जल्दी से, हराना मुझे इसको। भाई पिंग है भाई, कितना है मेरा नेट चल रहा है। पहले मैच में इसने भी यही ली थी, नहीं UMP की जगह।
कभी ये बताना, कमेंट में जरूर लिखना क्या। तो गाइस बाय। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब। ये वीडियो हमने छोटी सी बनाई, ये भाई रात होती है कम से कम, सो लाइक कर दिया। तो गाइस बाय करना, सब्सक्राइब करना। हमें वीडियो को अगर अच्छी लगी बनिए।